Today, in the subject of the manufacturing technology, we are continuing for the unit 2. In the case of the unit 2, we'll study limits, fits, and the tolerances and the gauging. What are the limits, fits, and the tolerances? Why study limits and fits? The answer of this question is given here. Exact size is impossible to achieve. You cannot achieve the exact size. Exact size, कोई भी dimension आपको दिया हुआ है drawing में, वो achieve करना आपको impossible है. थोड़ा सा आप 50 का बनाना चाह रहे, ये figure में आपको यहाँ पे दिया हुआ है, diameter 40 का आप बनाना चाह रहे हैं, आपको 40 का नहीं बनेगा, आपको plus minus आपको देना पड़ेगा, उसी में आपको बनेगा. ये आपको कारण है. Establish boundary between which deviation from the perfect form is allowed, but still the design intent is fulfilled. Enable interchangeability of the components during the assembly. This is the reason why the we study for the limits and the fits. The definition of the limit, the maximum and minimum permissible sizes within which the actual size of component lies are called limits. The maximum and minimum permissible sizes, maximum or minimum ka jo permissible sizes hai, usko limits kehte hain. Tolerance, it is impossible to make anything of the exact size. Exact size aapko, जैसे मैंने आपको कहा, ये बनाना आपको इम्पॉसिबल है. अगर 40 डायमीटर का ये बनाना चाह रहे हैं तो ये 40 डायमीटर का आपको कभी नहीं बनेगा, आपको प्लस माइनस आपको देना पड़ेगा. देयरफॉर इट इज एसेंशियल टू अलाउ ए डिफिनिट टॉलरेंस और परमिसिबल वेरिएशन ऑन एवरी स्पेसिफाइड डायमेंशन. दिस इज द टॉलरेंस. व्हाट टॉलरेंस आर स्पेसिफाइड? Variation in property of the material being machined introduce errors. The production machines themselves may have some inherent inaccuracy. It is impossible for an operator to make a perfect setting. While setting up the tools and workpiece on the machine, some errors are likely to creep in. This is the reason the tolerances are specified. Consider the dimension shown in the figure. When trying to achieve a diameter of the 40 mm, a variation of the 0.05 mm on either side may result. If the shaft is satisfactory, if its diameter lies between the 40.05 mm and 39.9 mm, the dimension of the 40.05 mm is known as the upper limit, and the dimension of the 39.95 mm is known as the lower limit of the size. Tolerance is the example of the difference between the 14.05 minus 39.95. This is the 0.10. This is the tolerance. And hence the tolerance is always a positive quantitative number. Tolerance आपको यहाँ पर आपको अच्छी तरह समझा दिया गया है. कोई भी एग्जैक्ट डायमेंशन का आप पार्ट प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं इंडस्ट्री में. 40 एमएम का बनाना चाह रहे हैं, वो 40 एमएम का नहीं बनेगा, वो आपको प्लस माइनस आपको देना पड़ेगा, प्लस माइनस आपको देना पड़ेगा. और टॉलरेंस आपको यहां पर आपको दिया हुआ है कि मैक्सिमम लिमिट और मिनिमम लिमिट आपको करना होगा, है ना. तो टॉलरेंस आपको यहां पर क्लियर हो गया. व्हाट इज द टॉलरेंस? टॉलरेंस का आपको यही मतलब है कि आप थोड़ा सा डायमेंशन को मैक्सिमम लिमिट और मिनिमम लिमिट आपको आप उसको दीजिए. यूनिलैटरल टॉलरेंस. टॉलरेंस ऑन ए डायमेंशन में आइदर यूनिलैटरल और द बायलैटरल. आप उसमें जो टॉलरेंस होता है आपको यूनिलैटरल हो सकता है और बायलैटरल हो सकता है. When the two limits of the dimension are only one side of the nominal size, the tolerances are said to be unilateral. For unilateral tolerances, a case may occur when one of the limits coincide with the basic size. Basic size is the 25.00 mm. Upper limit is this one. Lower limit is this one. Tolerance is this one. है ना? यहाँ पर आपको
दिखाया गया है, बेसिक साइज आपको दिखाया गया है, लोअर लिमिट दिखाया गया है, अपर लिमिट आपको यहाँ पे दिखाया गया है, ये आपको 25 mm का आपको यहाँ पर आपको अपर लिमिट आपको दिखाया गया, लोअर लिमिट दिखाया गया, टॉलरेंस आपको दिखाया गया है ना, दिस इज द यूनिलैटरल टॉलरेंस है ना, बेसिक साइज आपको यहां पर आपको दिखाया गया, अपर लिमिट आपको दिखाया गया, लोअर लिमिट आपको यहां पर दिखाया गया, टॉलरेंस आपको 0.10, ये आपको दिस इज द यूनिलैटरल टॉलरेंस, दिस इज द यूनिलैटरल टॉलरेंस, ये इसे आप यूनिलैटरल टॉलरेंस कहते हैं, ये आपको यूनिलैटरल टॉलरेंस, बायलैटरल टॉलरेंस व्हेन द टू लिमिट्स डायमेंशन आर अबव एंड बिलो नॉमिनल साइज द टॉलरेंस आर सेड टू बी बायलैटरल, unilateral tolerance are preferred over the bilateral tolerance because the operator can machine to the upper limit of the shaft having the whole tolerance left for the machining avoid the rejection of the part and ye aapko tolerance accumulation yahan par aapko dikhaya gaya hai unilateral tolerance bilateral tolerance ye basic size aapko dikhaya gaya hai aur ye aapko ये आपको यूनिलैटरल टॉलरेंस आपको दिखाया गया है, अगर एक ही साइड में आपको दिया जाता है, एक ही साइड में आपको दिया जाता है, बायलैटरल टॉलरेंस का मतलब है दोनों साइड में आपको दिया जाता है, तो ये आपको यूनिलैटरल टॉलरेंस और बायलैटरल टॉलरेंस के बारे में आपको बताया जाएगा। टॉलरेंस एक्यूमुलेशन का मतलब है जितने भी तरह के टॉलरेंस है सब पॉजिटिव और निगेटिव को आप जोड़ दिया जाए, L1, L2, L3 है उसको L कर दीजिए, प्लस A, प्लस C, प्लस E है ये इसको जोड़ दीजिए, माइनस B, माइनस D, माइनस F है इसको जोड़ दीजिए, ये आपको टॉलरेंस एक्युमुलेशन है और टॉलरेंस बिल्डअप है ना, टॉलरेंस एक्युमुलेशन है और द टॉलरेंस बिल्डअप है, दिस इज द टॉलरेंस एक्युमुलेशन, इफ ए पार्ट कॉम्प्रोमाइजेज ऑफ द सेवरल स्टेप्स, ईच स्टेप हैविंग सम टॉलरेंस रिक्वायर्ड ओवर इट्स लेंथ, देन द ओवरऑल टॉलरेंस ऑफ द कंप्लीट लेंथ विल बी द सम ऑफ द टॉलरेंसेस ऑफ द इंडिविजुअल लेंथ एज गिवन इन द फिगर ए, द इफेक्ट ऑफ द एक्युमुलेशन ऑफ टॉलरेंस कैन बी मिनिमाइज बाय अडॉप्टिंग द प्रोग्रेसिव डायमेंशन फ्रॉम ए कॉमन डेटम एज शोन इन द फिगर बी है ना, ये आपको यहां पर आपको दिखाया गया है, ये टॉलरेंस एक्युमुलेशन यहां पर आपको दिखाया जा रहा है ना, दो यहां पर आपको दिया हुआ है, तो ए जो है 65 हो गया, ए कितना होगा ये यहां पर आपको निकाला हुआ है, 65 प्लस माइनस 15 माइनस 40 प्लस माइनस 0.115 ये आपको 25 प्लस माइनस 0.3 हो गया, ए मैक्सिमम हो गया 25.3 एंड ए मिनिमम हो गया 24.7, यहां पर ए मैक्सिमम ए मिनिमम ये आपको निकाला हुआ है, इस फिगर में ए कितना होगा उसके बारे में आपको बताया गया है ना, दूसरा एग्जांपल आपको दिया गया है कि ये बी लेंथ आपको कितना होगा, यहां पर आपको जोड़ा गया है 25 प्लस माइनस 0.5 35 प्लस 0.88 प्लस 20.0 प्लस माइनस 0.58 ये आपको 80 प्लस माइनस 128 हो गया, बी मैक्सिमम हो गया 81.8 बी मिनिमम हो गया 78.2, ये आपको टॉलरेंस एक्युमुलेशन है, ये आपको टॉलरेंस एक्युमुलेशन यहां पर आपको फिगर में आपको दिखाया गया था, ये आपको टॉलरेंस एक्युमुलेशन है और टॉलरेंस बिल्डअप है जो आपको फिगर में आसानी से समझ में आ रहा है ना। कंपाउंड टॉलरेंस, ए कंपाउंड टॉलरेंस इज वन विच इज डिराइव्ड फ्रॉम कंसिडरिंग द इफेक्ट ऑफ द टॉलरेंस और मोर देन वन डायमेंशन है ना, the tolerance on the dimension L is dependent on the tolerance of the D, H and theta. The dimension L will be maximum when the base dimension is the D plus A and the angle theta plus A and the vertical dimension H minus D. The dimension L will be minimum when the base dimension is D minus B, the angle is theta minus B and the vertical dimension is the H plus C. ये L का जो डायमेंशन है वो आपको D पे डिपेंड है, H पे डिपेंड है और थीटा पे डिपेंड है ना, इसको इसको बोलते हैं कंपाउंड टॉलरेंस, कंपाउंड टॉलरेंस इन विच इट इज डिराइव्ड फ्रॉम कंसीडरिंग द इफेक्ट ऑफ द टॉलरेंस ऑन मोर देन वन डायमेंशन है
अगर एक डायमेंशन से ज्यादा पे आपको डिपेंड करता है तो उसको कंपाउंड टॉलरेंस बोलते हैं। ये आपको कंपाउंड टॉलरेंस है, इसके बारे में आपको बताया जा रहा है। लिमिट्स ऑफ साइज एंड द टॉलरेंस टर्मिनोलॉजी ऑफ द लिमिट सिस्टम। लिमिट्स ऑफ द साइज द टू एक्सटिव परमिसिबल साइजेज ऑफ द कंपोनेंट बिटवीन विच द एक्चुअल साइज शुड लाइ इंक्लूडिंग द मैक्सिमम एंड मिनिमम साइज ऑफ द कंपोनेंट। नॉमिनल साइज इट इज द साइज ऑफ द कंपोनेंट by which it is referred to as a matter of the convenience. Nominal size. Basic size, it is the size of the part in relation to which all limits of the variation are determined. ये आपको यहाँ पर आपको दिखाया गया है ना? Basic size, it is the size of a part in relation to which all limits of the variation are determined. Zero line, it is the line with respect to which the position of tolerance zone are determined. तो यहां पर आपको डिफिनेशंस दिया गया है जो पार्ट आपको यूज होता है टॉलरेंसेस में, उसका डिफिनेशन आपको यहां पर दिया गया है। डेविएशन इट इज द अलजेब्रिक डिफरेंस बिटवीन ए लिमिट ऑफ साइज एंड द कोरस्पोंडिंग बेसिक साइज। अपर डेविएशन इट इज द अलजेब्रिक डिफरेंस बिटवीन द मैक्सिमम लिमिट ऑफ साइज एंड द कोरस्पोंडिंग बेसिक साइज। And it is denoted by letter ES for a hole and ES for a shaft. Lower deviation, it is the algebraic difference between the minimum limit of the size and the corresponding basic size. It is denoted by letter EI for a hole and EI for a shaft. Fundamental deviation, it is the deviation, either upper or lower deviation, which is nearest to the zero line for the either hole or a shaft. It fixes the position of the tolerance zone in relation to the zero line. Allowance, it is the intentional difference between the hole dimension and the shaft dimension for any type of the fit. Size of the tolerance, it is the difference between the maximum and minimum limit of the size. System of the fit. System of the fit. A fit is an assembly condition between hole and shaft. A feature engulfing a component is a hole. A feature being engulfed by a component is a shaft. है ना? ये आपको यहाँ पर आपको दिखाया गया है. Clearance fit. In this type of the fit, the largest permitted shaft diameter is less than the smallest hole diameter, so that the shaft can rotate or slide according to the purpose of the assembly. है ना? यहां पर आपको टॉलरेंस जोन आपको दिखाया हुआ है। मैक्सिमम सी अपर लिमिट ऑफ ए होल, लोअर लिमिट ऑफ ए शाफ्ट। मिनिमम सी लोअर लिमिट ऑफ ए होल, अपर लिमिट ऑफ ए शाफ्ट। ये आपको मैक्सिमम सी मिनिमम सी आपको दिखाया गया है, ये शाफ्ट दिखाया गया है, ये होल आपको दिखाया गया है। टॉलरेंस जोन नेवर मीट, है ना? इंटरफेरेंस फिट। यहां पर एग्जाम्पल आपको इंटरफेरेंस फिट का आपको दिखाया गया है। जब जो है इट इज डिफाइंड एज ए फिट एस्टैब्लिश्ड बिटवीन ए नेगेटिव क्लियरेंस एग्जिस्ट बिटवीन द साइजेज ऑफ द होल एंड द शाफ्ट। इन दिस टाइप ऑफ द फिट द मिनिमम परमिटेड डायमीटर ऑफ ए शाफ्ट इज लार्जर देन द मैक्सिमम अलाउबल डायमीटर ऑफ द होल। इन दिस केस ऑफ दिस टाइप ऑफ द फिट द मेंबर्स आर इंटेंडेड टू बी परमानेंटली अटैच बेयरिंग बुशेस कीज एंड कीवेज। यहाँ पर आपको साफ दिखाया गया, ये होल दिखाया गया, ये मिनिमम वन दिखाया गया, ये मैक्सिमम वन दिखाया गया। मैक्सिमम मीन लोअर लिमिट ऑफ द होल माइनस अपर लिमिट ऑफ द शाफ्ट। मिनिमम वन अपर लिमिट ऑफ द होल माइनस लोअर लिमिट ऑफ द शाफ्ट। ये टॉलरेंस जोन नेवर मीट अक्रॉस द ईच अदर। आपको मिनिमम वन कैसे कैलकुलेट करना है यहाँ पर आपको बताया हुआ है, मैक्सिमम वन कैसे कैलकुलेट करना है यहाँ पर आपको बताया हुआ है ना? यहाँ पर आपको ये आपको बताया गया है। ट्रांजिशन फिट। इन दिस टाइप ऑफ द फिट द डायमीटर ऑफ द लार्जेस्ट अलाउबल होल इज ग्रेटर देन द स्मॉलेस्ट होल स्मॉलेस्ट सब, बट द स्मॉलेस्ट होल इज स्मॉलर देन द लार्जेस्ट सब, सच दैट ए स्मॉल पॉजिटिव और नेगेटिव क्लियरेंस एग्जिस्ट बिटवीन द शाफ्ट एंड द होल। कपलिंग रिंग्स स्पाइगट इन द मीटिंग होल एक्सेट्रा। है ना? टॉलरेंस जोन एलवेज ओवरलैप।
मैक्सिमम आई, यहां पर आपको मैक्सिमम वन, मैक्सिमम सी कैसे निकलेगा यहां पर आपको बताया हुआ है। अपर लिमिट ऑफ द होल माइनस लोअर लिमिट ऑफ द शाफ्ट, लोअर लिमिट ऑफ द होल माइनस अपर लिमिट ऑफ द शाफ्ट, ये आपको बताया हुआ है। इंटरचेंजेबिलिटी, इंटरचेंजेबिलिटी अकर्स व्हेन पार्ट वन पार्ट इन असेंबली कैन बी सब्स्टिट्यूटेड फॉर ए सिमिलर पार्ट व्हिच हैड बीन मेड टू द सेम ड्राइंग। इंटरचेंजेबिलिटी इज पॉसिबल ओनली व्हेन द सर्टेन स्टैंडर्ड्स आर स्ट्रिक्टली फॉलोड। यूनिवर्सल इंटरचेंजेबिलिटी मीन्स द पार्ट्स टू बी असेंबल्ड आर फ्रॉम टू डिफरेंट मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस। लोकल इंटरचेंजेबिलिटी मीन्स ऑल द पार्ट्स टू बी असेंबल्ड आर मेड इन द सेम मैन्युफैक्चरिंग यूनिट। दिस इज द मीनिंग ऑफ द इंटरचेंजेबिलिटी, है ना। इंटरचेंजेबिलिटी अकर्स व्हेन वन पार्ट इन द असेंबली कैन बी सब्स्टिट्यूटेड फॉर ए सिमिलर पार्ट व्हिच हैज बीन मेड फॉर द सेम ड्राइंग। अगर एक पार्ट दूसरे पार्ट को इंटरचेंज करता है असेंबली में तो उसको इंटरचेंजेबिलिटी बोलते हैं, है ना। यूनिवर्सल इंटरचेंजेबिलिटी मीन्स द पार्ट्स टू बी असेंबल्ड आर फ्रॉम द टू डिफरेंट मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस, तो उसको यूनिवर्सल इंटरचेंजेबिलिटी बोलते हैं। लोकल इंटरचेंजेबिलिटी मींस ऑल पार्ट्स टू बी असेंबल्ड आर मेड इन द सम मैन्युफैक्चरिंग यूनिट, इसको लोकल इंटरचेंजेबिलिटी बोलते हैं। सेलेक्टिव असेंबली, इन द सेलेक्टिव असेंबली द पार्ट्स आर ग्रेडेड अकॉर्डिंग टू द साइज एंड ओनली मेस्ड ग्रेड्स ऑफ द मेटिंग पार्ट्स आर असेंबल्ड। ये आपको सेलेक्टिव असेंबली है, इसमें पार्ट्स जो है ग्रेड किया जाते हैं अकॉर्डिंग टू द साइज एंड ओनली द मेस्ड ग्रेड्स ऑफ द मेटिंग पार्ट आर असेंबल्ड, है ना। इसको सेलेक्टिव असेंबली बोलते हैं। दिस टेक्निक इज मोस्ट सुटेबल फॉर द क्लोज फिट ऑफ द कंपोनेंट असेंबल इज रिक्वायर्ड। सेलेक्टिव असेंबली प्रोवाइड्स कंप्लीट प्रोटेक्शन अगेंस्ट द नॉन कंफॉर्मिंग असेंबली, रिड्यूसेस द मशीनिंग कॉस्ट एज क्लोज टॉलरेंसेस कैन बी मशीन। सपोज सम पार्ट्स आर द मैन्युफैक्चर टू ए टॉलरेंस 0.01 mm, देन एन ऑटोमेटिक गेज कैन सेपरेट देम इनटू अ डिफरेंट ग्रुप्स ऑफ द 0.00 mm लिमिट for selective assembly of the individual part. Thus, high quality and the low cost can be achieved. Selective assembly is used in the aircraft, automobile industry, where tolerances are the very narrow and not possible to manufacture the at the reasonable cost. Geometric tolerances. It is necessary to specify the control the geometric feature of a component such as straightness, flatness, roundness, etc. in addition to the linear dimension. Geometric tolerance is concerned with the accuracy of the relationship of one component to another and should be specified separately. Geometric tolerance may be defined as the maximum possible variation of form or position of form or position of a feature. Geometric tolerances define the shape of the feature as opposed to its size. There are the three basic types of the geometric tolerances. Form tolerances means the straightness, flatness, roundness, and the cylindricity. Oriental tolerances mean the perpendicularity, parallelism, and angularity. Position tolerances means the position, symmetry, and the concentricity. है ना? तो यहाँ पर आपको दिखाया जा रहा है स्ट्रेटनेस का मतलब क्या है, स्ट्रेट फंक्शन ऑफ द ज्योमेट्रिक टॉलरेंस टू कंट्रोल द स्ट्रेटनेस ऑफ द लाइन ऑन ए सरफेस। टॉलरेंस वैल्यू आपको यहां पे दिखाया जा रहा है, टॉलरेंस जोन आपको दिखाया जा रहा है, एरिया बिटवीन द टू पैरेलल स्ट्रेट लाइंस इन द पैरेलल कंटेनिंग द कंसीडर्ड लाइन और एक्सिस, टॉलरेंस वैल्यू इज द डिस्टेंस बिटवीन देम। ये आपको टॉलरेंस वैल्यू हो गया स्ट्रेटनेस के लिए, है ना। स्ट्रेटनेस के लिए ये आपको टॉलरेंस वैल्यू हो गया, ये आपको स्ट्रेटनेस आपको दिखाया गया, फ्लैटनेस आपको दिखाया गया टू कंट्रोल द फ्लैटनेस ऑफ ए सरफेस, ये आपको टॉलरेंस वैल्यू हो गया, ये आपको आपको फ्लैटनेस दिखाया गया, है ना। एरिया बिटवीन टू प्लेन्स टॉलरेंस वैल्यू इज द डिस्टेंस बिटवीन देम, ये आपको फ्लैटनेस आपको दिखाया गया, ये आपको फ्लैटनेस आपको यहां पर दिखाया गया। राउंडनेस, ये आपको राउंडनेस दिखाया गया टू कंट्रोल द एरर्स ऑफ द राउंडनेस ऑफ ए सर्कल इन द प्लेन इच इट लाई, ये टॉलरेंस वैल्यू आपको दिखाया गया ये राउंडनेस का, है ना।
राउंडनेस इस तरह होगा, उसका टॉलरेंस वैल्यू आपको यहां पे दिखाया गया। सिलेंड्रिसिटी, सिलेंड्रिसिटी दो तरह का होगा आपको, ये स्ट्रेटनेस होगा, ये आपको सर्कल होगा, इसका टॉलरेंस वैल्यू यहां पर आपको दिखाया गया है ना। टू कंट्रोल द कॉम्बिनेशन ऑफ द राउंडनेस स्ट्रेटनेस एंड पैरालिज्म ऑफ ए सिलिंड्रिकल सर्किस एनुलर स्पेस बिटवीन द टू सिलेंडर दैट आर कोएक्सियल टॉलरेंस वैल्यू इज द रेडियल डिस्टेंस बिटवीन देम। ये आपको सिलेंड्रिसिटी आपको दिखाया गया, ये आपको सिलेंड्रिसिटी आपको दिखाया गया। पैरेललिज्म, ये आपको पैरेललिज्म दिखाया हुआ है। टू कंट्रोल द पैरेललिज्म ऑफ लाइन और सरफेस विथ रेस्पेक्ट टू सम डेटम, ये आपको टॉलरेंस वैल्यू आपको ये डेटम आपको दिखाया गया। एरिया बिटवीन द टू पैरेलल लाइंस और स्पेस बिटवीन द टू पैरेलल लाइंस व्हिच आर पैरेलल टू द डेटम, ये आपको दिखाया गया। स्क्वायरनेस, ये आपको स्क्वायरनेस दिखाया गया। टू कंट्रोल द परपेंडिकुलरिटी ऑफ ए लाइन और सरफेस विथ रेस्पेक्ट टू अ डेटम, एरिया बिटवीन द टू पैरेलल लाइंस और स्पेस बिटवीन द टू पैरेलल लाइंस व्हिच आर परपेंडिकुलर टू द डेटम, ये आपको यहां पे आपको दिखाया गया। स्क्वायरनेस आपको दिखाया गया। एंड एंगुलरिटी, टू कंट्रोल द इंक्लिनेशन ऑफ ए सरफेस ऑफ ए लाइन विथ रेस्पेक्ट टू डेटम, ये आपको एंगुलरिटी दिखाया गया। एरिया बिटवीन द टू पैरेलल लाइंस और स्पेस बिटवीन द टू पैरेलल लाइंस व्हिच आर इंक्लाइंड एट ए स्पेसिफाइड एंगल टू द डेटम, ये आपको दिखाया गया। पोजिशनल टॉलरेंसेस, कॉन्सेंट्रिसिटी, दो सर्कल के बीच में कॉन्सेंट्रिक है कि नहीं उससे आपको पता चल रहा है। यहां पर आपको टॉलरेंस वैल्यू कॉन्सेंट्रिक का आपको दिखाया गया। To control the deviation of the position of the position of the center or the axis of the tolerance circle or the cylinder, ये आपको concentricity दिखाया गया। Center or axis of line between the circle or the cylinder, tolerance value is the diameter of such circle or the cylinder, ये आपको concentricity आपको दिखाया गया। है ना? तो concentricity, एंगुलरिटी, स्क्वायरनेस, पैरेललिज्म, सिलिंड्रिसिटी, राउंडनेस, फ्लैटनेस, स्ट्रेटनेस, ये फॉर्म ऑफ टॉलरेंस किस तरह का दिखाया गया है, ये आपको यहां पर आपको दिखाया गया है। फॉर्म ऑफ द टॉलरेंस आपको यहां पर आपको दिखाया गया है ना। A geometric tolerance is prescribed using a feature control form. It has the three components, the tolerance symbol, the tolerance value, the datum levels of a reference plane. And ye aapko tolerance symbol, aapko tolerance value yahan par aapko dikhaya jata hai aur ye datum isse aapko denote kiya jata hai. This is the material condition if applicable. And maximum material condition, the condition in which a feature contains the maximum amount of the material within the stated limit, minimum hole diameter, maximum shaft diameter. ये आपको दिखाया गया है। स्ट्रेटनेस आपको यहाँ पर आपको दिखाया जा रहा है, है ना? The cylinder must be straight within the 0.03 mm. है ना? ये टॉलरेंस जोन आपको 0.03 आपको यहाँ पर दिखाया गया। What it means? स्ट्रेटनेस. Least material control, the condition in which a feature contains the least amount of the material within the stated limit, maximum hole diameter, minimum shaft diameter, ye aapko dikhaya gaya. Regardless of the feature size, this is the default condition for all geometric tolerances, ye aapko yahan par aapko dikhaya gaya. Roundness aapko dikhaya gaya, hai na? Ye aapko tolerance value dikhaya gaya, ye aapko characteristic dikhaya gaya, ye aapko roundness आपको यहां पे दिखाया जा रहा है। स्क्वायरनेस आपको यहां पे दिखाया जा रहा है। और ये स्क्वायरनेस का कैरेक्टरिस्टिक्स है, ये टॉलरेंस जोन है और ये आपको मटेरियल कंडीशन है। पैरेललिज्म, दिस फीचर मस्ट बी पैरेलल टू द डेटम बी विद इन ए 0.007 एट द एमएमसी इज मेजर्ड अलोंग द डायमीटर, ये आपको मटेरियल कंडीशन, ज्योमेट्रिक कैरेक्टरिस्टिक सैम्बल ये आपको दिखाया गया है। टॉलरेंस आपको यही दिखाया गया है। डेटम से रेफरेंस ये आपको दिखाया गया है। मटेरियल कंडीशन ये आपको दिखाया गया। पैरेललिज्म आपको दिखाया गया है।
ये पैरेलल जिम आपको यहां पर आपको दिखाया गया है ना, कंसेंट्रिसिटी ये आपको कंसेंट्रिसिटी ये आपको यहां पर आपको दिखाया जा रहा है ना, दोनों कंसेंट्रिक है कि नहीं है ये आपको यहां पे दिखाया जा रहा है, ये टॉलरेंस जोन दिया जा रहा है, ये आपको मटेरियल कंडीशन दिखाया जा रहा है। दिस सिलेंडर द राइट सिलेंडर मस्ट बी कॉन्सेंट्रिक विद इन द 0.07 विद द डेटम इज मेजर्ड ऑन द डायमीटर, ये आपको यहां पर दिखा रहा है 0.07 टॉलरेंस जोन, ये आपको यहां पर आपको दिखाया जा रहा है। एंड तो ये आपको टॉलरेंस आपको दिखाया गया, आज जो है यहीं तक जो है रहने देते हैं और फिर कल इसको जो है कंटिन्यू करेंगे, यहाँ पे आपको यहाँ पर आपको दिखाया गया, फिर से दोबारा मैं जो है आपको यहाँ पे रिवाइज कर दूंगा कि सिस्टम लिमिट फिट टॉलरेंसेस ये आपको क्या है। पहले मैं आपका अटेंडेंस ले लूँ, शेखर जी इज प्रेजेंट, हिरदेश जी 19 इज प्रेजेंट, नंदिनी जी 29 इज प्रेजेंट, ऋषभ नायक जी 54 इज प्रेजेंट, रौनक कुमार जी 39 इंच प्रेजेंट, अभिषेक कुमार दुबे जी 2 इंच प्रेजेंट, चंदन शाह जी 8 इंच प्रेजेंट, हिमांशु जी 17 इंच प्रेजेंट, हिमांशु पुंडीर जी 18 इंच प्रेजेंट, जैनेश चौहान जी 22 इंच प्रेजेंट, राहुल सिंह जी 34 इंच प्रेजेंट, राखी जी 37 इंच प्रेजेंट। मैं फिर से एक बार अटेंडेंस बोल देता हूं, राखी जी 37 इंच प्रेजेंट, राहुल सिंह जी 34 इंच प्रेजेंट, जैनेश चौहान जी 22 इंच प्रेजेंट, हिमांशु पुंडीर जी 18 इंच प्रेजेंट, हिमांशु जी 17 इंच प्रेजेंट, चंदन शाह जी 8 इंच प्रेजेंट, अभिषेक कुमार दुबे जी 2 इंच प्रेजेंट, रौनक कुमार जी 39 इंच प्रेजेंट, ऋषभ नायक जी 54 इंच प्रेजेंट, नंदिनी जी 29 इंच प्रेजेंट, हिरदेश जी 19 इंच प्रेजेंट, 41 शेखर जी इंच प्रेजेंट। तो आज जो बात कर रहे थे लिमिट्स का, फिट्स का और टॉलरेंसेस का, लिमिट्स क्यों प्रोवाइड किया जाता है, फिट्स क्यों प्रोवाइड किया जाता है, क्योंकि एग्जैक्ट साइज जो है इम्पॉसिबल टू अचीव मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में, इंडस्ट्री में जब बनाते हैं तो एग्जैक्ट साइज अगर 50 mm का बनाने के बोलिए तो नहीं बनेगा, किसी भी मशीन पे वो आप एग्जैक्ट साइज आप नहीं बना सकते हैं, तो एग्जैक्ट साइज इज इम्पॉसिबल, ये टॉलरेंस आपको आपको देना पड़ता है, प्लस माइनस आपको देना पड़ता है, प्लस 40 का आप बनाने के लिए डायमीटर बनाने के लिए बोलिए किसी मशीन में नहीं बनेगा, तो ये टॉलरेंस आपको देना पड़ता है, एग्जैक्ट साइज इज नॉट पॉसिबल है ना। दूसरा बाउंड्री एस्टैब्लिश किया जाता है अपर लिमिट और द लोअर लिमिट विद इन द डेविएशन फ्रॉम द परफेक्ट फॉर्म इज अलाउड बट स्टिल डिजाइन इंटिल फुलफिल्ड, ये बाउंड्री एक डिसाइड किया जाता है, अपर लिमिट डिसाइड किया जाता है, लोअर लिमिट डिसाइड किया जाता है, वो आपको डिसाइड किया जाता है। इनाबुल इंटरचेंजेबिलिटी ऑफ द कंपोनेंट्स ड्यूरिंग द असेंबली, इंटरचेंजेबिलिटी ऑफ द कंपोनेंट ड्यूरिंग द असेंबली ये आपको यूज किया जाता है, आप एक पार्ट को इंटरचेंजेबल का मतलब है दूसरा पार्ट एक पार्ट के लिए यूज होगा, तो ये आपको लिमिट्स फिट्स इसलिए यूज किया जाता है ना। डिफिनेशन ऑफ द लिमिट,
the maximum and minimum permissible size within which the actual size of the component lies are called limits. The maximum and the minimum permissible size within which the actual size of the component lies are called the limits. Tolerance ka matlab hai, it is impossible to make anything of the exact size. Therefore, it is essential to allow a definite tolerance or permissible variation on the every specified dimension. है ना, ये टॉलरेंस का मतलब हो गया. एग्जैक्ट साइज का बनेगा नहीं तो कुछ जो है वेरिएशन दे दिया जाता है स्पेसिफाइड डायमेंशन पे, उसी को टॉलरेंसेस बोलते हैं. व्हाई टॉलरेंसेस आर स्पेसिफाइड वेरिएशन इन द प्रॉपर्टी ऑफ द मटेरियल. है ना, प्रॉपर्टी ऑफ द मटेरियल आपको वेरी करता है. बीइंग मशीन इंट्रोड्यूस एरर्स, द प्रोडक्शन मशीन्स देमसेल्फ मे हैव सम इनहेरेंट इनएक्युरेसी. आपको इनएक्युरेसी रहता है. इट इज इम्पॉसिबल फॉर एन ऑपरेटर टू मेक द परफेक्ट सेटिंग व्हाइल सेटिंग ऑफ द टूल्स एंड वर्कपीस ऑन द मशीन, सम एरर्स आर लाइकली टू क्रीप इन. ये आपको टॉलरेंस आपको यहां पर आपको दिखाया गया है. प्लस डायमीटर 40 बनाना है, प्लस 0.05 माइनस 0.05, ये आपको टॉलरेंस आपको यहां पर आपको दिखाया गया है ना. यहां पर एक्सप्लेन किया गया है इसी को. Consider a dimension shown in the figure when trying to achieve a diameter of the 40 mm basic size or the nominal diameter, a variation of the 0.05 mm on either side may result. And if the shaft is satisfactory, if its diameter lies between the 40.05 and the 39.95. देखिए यहां पर कैलकुलेट करके आपको 39.95 और 40.05 आ रहा है. द डायमेंशन ऑफ द 40.05 mm इज नाउन द अपर लिमिट एंड डायमेंशन ऑफ द 39.95 इज नाउन द लोअर लिमिट ऑफ द साइट. टॉलरेंस इन द एफएफ एग्जांपल इज द 0.10 mm. एंड टॉलरेंस इज ऑलवेज ए पॉजिटिव क्वांटिटिव नंबर. ये आपको टॉलरेंस है, पॉजिटिव क्वांटिटिव नंबर. यूनिलैटरल टॉलरेंस, जब बेसिक साइज से एक साइड में आपको टॉलरेंस दिया जाता है तो यूनिलैटरल टॉलरेंस इसको बोलते हैं. है ना, टॉलरेंस दो तरह का होता है, यूनिलैटरल हो सकता है, बायलैटरल हो सकता है. व्हेन द टू लिमिट डायमेंशन आर ओनली वन साइड ऑफ द नॉमिनल साइज आइदर एबव और बिलो द टॉलरेंस इज सेड टू बी यूनिलैटरल. या तो दोनों पॉजिटिव होगा या दोनों निगेटिव होगा तो इसको यूनिलैटरल बोलते हैं. बेसिक साइज आपको दिया हुआ है 25 mm, अपर लिमिट 25.18 mm, लोअर लिमिट 25.10 mm, टॉलरेंस हो गया 0.08 mm. है ना, जब आपका लिमिट डायमेंशन ओनली वन साइड ऑफ द नॉमिनल साइज होगा तो इसको आपको यूनिलैटरल टॉलरेंस बोलते हैं. फॉर यूनिलैटरल टॉलरेंस एक केस में अकर व्हेन वन ऑफ द लिमिट्स कॉइंसाइड विद द बेसिक साइज. है ना, तो उसी तरह प्लस 525 माइनस 0.10 माइनस 0.20, बेसिक साइज 25.00, अपर लिमिट 24.90, लोअर लिमिट 24.80, टॉलरेंस 0.10 है. ये लोअर लिमिट है, ये अपर लिमिट है, ये बेसिक साइज है. इसको है ना, तो इसको यूनिलैटरल टॉलरेंस बोलते हैं. यूनिलैटरल टॉलरेंस जब दोनों पॉजिटिव होगा या फिर दोनों नेगेटिव होगा तो उसको यूनिलैटरल टॉलरेंस बोलते हैं. है ना, बायलैटरल टॉलरेंस व्हेन द टू लिमिट डायमेंशन आर एबव एंड बिलो ऑफ द नॉमिनल साइज ऑन आइदर साइड ऑफ द नॉमिनल साइज द टॉलरेंस इज सेड टू बी द बायलैटरल. Unilateral tolerance are preferred over the bilateral tolerance because the operator can machine to the upper limit of the shaft or the lower limit of the hole, still having the hole tolerance left or machining to avoid the rejection of the parts. Sir, मेरी attendance लगा दीजिए, मैं अभी आया. हाँ, एक मिनट, दो बच्चे ज्वाइन किए हैं, उनको मैं attendance आपको लगा देता हूँ. अभी दो बच्चों को इन कराया मैं. फिर से मैं अटेंडेंस बोल देता हूं. राहुल जी 32 इज प्रेजेंट,
रौनक कुमार जी 39 इज प्रेजेंट, आकाश पवार जी 3 इज प्रेजेंट, हृदेश जी 19 इज प्रेजेंट, नंदिनी जी 29 इज प्रेजेंट, राहुल जी 32 इज प्रेजेंट, ऋषभ नायक जी 54 इज प्रेजेंट, अभिषेक कुमार दुबे जी 2 इज प्रेजेंट, चंदन शाह जी 8 इज प्रेजेंट, हिमांशु जी 17 इज प्रेजेंट, हिमांशु पुंडीर जी 18 इज प्रेजेंट, जैनेश चौहान जी 22 इज प्रेजेंट, राहुल सिंह जी 34 इज प्रेजेंट, राखी जी 37 इज प्रेजेंट, है ना। अटेंडेंस में फिर से दोबारा बोल देता हूं, राखी जी 37 इज प्रेजेंट, राहुल सिंह जी 34 इज प्रेजेंट, जैनेश चौहान जी 22 इज प्रेजेंट, हिमांशु पुंडीर जी 18 इज प्रेजेंट, हिमांशु जी 17 इज प्रेजेंट, चंदन शाह जी 8 इज प्रेजेंट, अभिषेक कौर दुमार दुमे जी 2 इज प्रेजेंट, ऋषभ नायक जी 54 इज प्रेजेंट, राहुल जी 32 इज प्रेजेंट, नंदनी जी 29 इज प्रेजेंट, हृदयंश जी 19 इज प्रेजेंट, आकाश पवार जी 3 इज प्रेजेंट एंड रौनक कुमार जी 39 इज प्रेजेंट, है ना। तो ये आपको यूनिलैटरल टॉलरेंस और बायलैटरल टॉलरेंस यहां पे आपको बेसिक साइज जीरो लाइन से आपको दिखाया गया है। यूनिलैटरल टॉलरेंस का मतलब है दोनों पॉजिटिव, टॉलरेंस जब यहां पे दिया जाता है तो इसको यूनिलैटरल टॉलरेंस बोलते हैं, या फिर दोनों निगेटिव तो इसको यूनिलैटरल टॉलरेंस बोलते हैं। बायलैटरल टॉलरेंस का मतलब है एक पॉजिटिव होगा एक निगेटिव होगा तो उसको बायलैटरल टॉलरेंस बोलते हैं, है ना। तो यहां पे फिगर में आपको यूनिलैटरल टॉलरेंस और बायलैटरल टॉलरेंस आपको दिखाया गया है। यूनिलैटरल टॉलरेंस जब एक साइड में रहेगा तो आपको उसको यूनिलैटरल टॉलरेंस बोलते हैं, और जब दोनों पॉजिटिव और निगेटिव होगा तो उसको बायलैटरल टॉलरेंस बोलते हैं, है ना। ये टोटल एक्युमुलेशन ऑफ द टॉलरेंस ये यहां पर आपको दिखाया जा रहा है। ये साइज एल वन प्लस एल टू प्लस एल थ्री है, ये एल हो गया, प्लस ए प्लस सी प्लस ई ये हो गया, माइनस बी माइनस डी माइनस एफ ये आपको हो गया, ये टोटल एक्युमुलेशन आपको दिखाया गया है। इफ वी पार्ट कॉम्प्रोमाइजेज ऑफ द सेवरल स्टेप्स, ईच स्टेप हैविंग सम टॉलरेंस स्पेसिफाइड ओवर इट्स लेंथ, देन द ओवरऑल टॉलरेंस ऑन द कंप्लीट लेंथ विल बी द सम ऑफ द टॉलरेंसेस ऑन द इंडिविजुअल लेंथ एज शाउन इन द फिगर ए। The effect of the accumulation of the tolerance can be minimized by adopting the progressive dimension from a common datum as shown in the figure B. है ना? ये आपको यहाँ पर आपको दिखाया गया है ना? तो यहाँ पर dimension A जो निकाला गया है, यहाँ पर देखिए A को निकाला गया है 65 plus minus 0.15 minus 40 plus minus 0.15 है ना, 25 प्लस माइनस 0.03, ए मैक्सिमम हो गया 25.3 एंड ए मिनिमम हो गया 24.7 एमएम, है ना। यहां पर ये आपको निकाला हुआ है, ए को निकाला हुआ है, आसान है, बहुत ही आसान है, सिंपल है, समझना है। तो बी को यहां पर निकाला गया है, टोटल कितना होगा, बी यहां पे जोड़ा गया है 25 प्लस माइनस 0.5, 35 प्लस माइनस 0.8 एंड 20.0.15, ये आपको 80 प्लस माइनस 1.2 हो गया, बी मैक्सिमम 81.8 एमएम हो गया, बी मिनिमम 78.2 एमएम हो गया, ये आपको बी मैक्सिमम और बी मिनिमम आपको दिखाया गया है ना। कंपाउंड टॉलरेंस जब एल का टॉलरेंस जो है वो H पे डिपेंड करता है, D पे डिपेंड करता है, थीटा पे डिपेंड करता है, तो उसको कंपाउंड टॉलरेंस बोलते हैं। ए कंपाउंड टॉलरेंस इज वन विच इज डिराइव्ड बाय कंसीडरिंग द इफेक्ट ऑफ द टॉलरेंस ऑन मोर देन वन डायमेंशन, है ना, तो उसको कंपाउंड टॉलरेंस बोलते हैं। टॉलरेंस ऑन द डायमेंशन L इज डिपेंडेंट ऑन द टॉलरेंस ऑन D, H एंड थीटा। द डायमेंशन L विल बी मैक्सिमम व्हेन द बेस डायमेंशन इज डी प्लस ए, द एंगल थीटा प्लस ए एंड द वर्टिकल डायमेंशन इज एच माइनस डी। द डायमेंशन एल विल बी मिनिमम व्हेन द बेस डायमेंशन इज द डी माइनस बी, द एंगल इज थीटा माइनस बी एंड द वर्टिकल डायमेंशन इज एच प्लस सी।
है ना, ये आपको दिखाया गया लिमिट्स ऑफ द साइज ऑफ द टॉलरेंस का, यहां पर डिफिनेशन आपको दिया हुआ है। लिमिट्स ऑफ द साइज क्या है, द टू एक्सट्रीम परमिसेबल साइज ऑफ ए कंपोनेंट बिटवीन व्हिच द एक्चुअल साइज शुड लाई इंक्लूडिंग द मैक्सिमम मिनिमम साइज ऑफ द कंपोनेंट, उसको लिमिट्स ऑफ साइज बोलेंगे। नॉमिनल साइज इट इज द साइज ऑफ द कंपोनेंट बाय व्हिच इट इज रिफर्ड टू एज ए मैटर ऑफ द कन्वीनियंस, उसको नॉमिनल साइज बोल गया बोलते हैं। बेसिक साइज इट इज द साइज ऑफ द पार्ट इन रिलेशन टू व्हिच ऑल लिमिट्स ऑफ द वेरिएशन आर डिटरमाइंड, इसको बेसिक साइज बोलते हैं। जीरो लाइन इट इज द लाइन विद रिस्पेक्ट टू व्हिच द पोजीशन ऑफ द टॉलरेंस जोन और द सोन, इसको जीरो लाइन बोलते हैं, है ना। दूसरा डेविएशन, डेविएशन का फॉर्मूला आपको डेफिनेशन बताया गया, इट इज द अलजेब्रिक डिफरेंस बिटवीन ए लिमिट ऑफ द साइज एंड द कॉरेस्पॉन्डिंग बेसिक साइज, ये आपको डेविएशन हो गया। अपर डेविएशन इट इज द अलजेब्रिक डिफरेंस बिटवीन द मैक्सिमम लिमिट ऑफ द साइज एंड द कॉरेस्पॉन्डिंग बेसिक साइज, इट इज डिनोटेड बाय द ईएस और फॉर द होल एंड ईएस फॉर द सॉल्ट, अपर डेविएशन उसको बोलते हैं। लोअर डेविएशन इट इज द अलजेब्रिक डिफरेंस बिटवीन द मिनिमम लिमिट ऑफ द साइज एंड द कॉरेस्पॉन्डिंग बेसिक साइज, इट इज डिनोटेड बाय द ईआई फॉर ए होल एंड ईआई फॉर ए सॉल्ट। फंडामेंटल डेविएशन इट इज द डेविएशन आइदर अपर और लोअर डेविएशन व्हिच इज नियरेस्ट टू द जीरो लाइन और द आइदर ऑफ ए होल और अ सॉल्ट, इट फिक्सेस द पोजीशन ऑफ द टॉलरेंस जोन इन रिलेशन टू द जीरो लाइन। Allowance, it is